पार्क व्हील्स ऑटो स्टोर लाया कास्टर 2 in 1 जंप स्टार्टर एंड कंप्रेसर। लेट्स सी हाउ इट वर्क्स। और साथ ही साथ इसको 2 in 1 कहना नाइंसाफी होगी बिकॉज इट्स 3 in 1। डब्बे में आते हैं जंप स्टार्टिंग कनेक्टर्स, इन्फ्लेटिंग वॉल्व्स विद मल्टीपल हेड्स जैसे कि बाइक की नोजल और फुटबॉल की नोजल। उसके साथ साथ चार्जिंग केबल और एक पाउच भी आता है टू कीप इट सेफ। जंप स्टार्टर को यूज करना है नहायत ही आसान। पीछे कनेक्टर का फ्लैप हटाएं एंड पुट द कनेक्टर इन। कनेक्शन का इंडिकेटर मिलने के बाद यू कैन यूज इट। टायर फ्लैट हो गया है? इजी बॉयज, जस्ट अटैच द गिवन पाइप ऑन बोथ एंड्स एंड योर टायर गोज व्रूम। जो पांचवा बटन है वो इसकी लाइट का है। इसको प्रेस करके रखेंगे तो ये लाइट ऑन हो जाएगी और ये इतनी पावरफुल लाइट है कि आप रात के अंधेरे में कोई भी काम कर सकते हैं इसके साथ। इसकी ये हिडन स्क्रीन के अंदर आपको मजीद इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी। इसके अंदर जो भी चल रहा है, इनपुट आ रही है, आउटपुट आ रही है, वो भी आपको लिखी हुई नजर आएगी। तो है ना कितना इजी टू यूज और पोर्टेबल जंप स्टार्टर। अगर आप भी इसको हासिल करना चाहें तो अभी विजिट करें पार्क व्हील्स ऑटो स्टोर।